बाइक के व्हील से आवाज़ आना बंद कैसे करें। वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करें। तो देख सकते हैं हीरो स्प्लेंडर BS6 जो बाइक है, इसके ब्रेक मारने पर काफ़ी आवाज़ आ रही है। तो देखिए आवाज़ बंद कैसे की जा सकती है। तो खोलते हैं बाइक का व्हील। और क्या हाल है? भाई 950 रुपये काला तेल है ना भैया? है जी। हाँ तेल लो इसमें मोबिल पंखा अगर जाम हो तो। देख सकते हैं बाइक का खोलते हैं व्हील। व्हील खोलने के लिए खोलना पड़ता है सबसे पहले एक्सल। आगे नहीं रहा है भाई साहब सीधी चलाओ इसे, बंदूक सीधी चलाओ, सीधी दबाओ बंदूक को। हल्का और घेर दो। बाइक का आवाज चाल तार करना पंखा यार हल्का सा कैसे डर लो यार, जादू नहीं उतरना है इसका। अरे इसे तिरछा करो ना तुम, ऐसा बंदूक को चलाओ सीधी, बस ऐसा सीधी रख के आप चलाओ। गिर गया और कितना गिरो आगे गिरो चलाओ दबाओ धैर्य धैर्य, बस आप पल्ली साइड में। हाँ आ रहा उसमें तो चली गया एकदम, धाने नहीं दे। अब मेरी स्पोर्ट चल रहा है। हाँ जी। मांगने का। हाँ जी। तो देख सकते हैं व्हील से आवाज़ आनी बंद कैसे कर सकते हैं। अब वो लगा दो पहले एक बार। हाँ ये पास में मांग रहा है। आज लाइन पे हूँ। हैं? अच्छा जी, उसका नहीं पता। वो वाला नीले वाला नीला अलग आ रहा होगा तो कोई ब्रांड। हाँ जी ओके कर दो, ओके कर दो। यहाँ पे मोबाइल नंबर डाल दो या तो अपना फिलहाल, या 5 दबा दो, ऐसे दबा दो, कुछ भी बटन दबा दो, 5 दबा दो, 8 बार दबा दो, 5 दबा दो एक बार, 5 दबा दो, 8 बार अपना अपने लिए बंद कर देगा। और ओके कर दिया, बस ओके कर दो, बाद में डल जाएगा नंबर इसमें बाद में। तो देख सकते हैं बाइक के जो कपलिंग रबड़ है वे ठीक है। दूसरा बटन दबा के करते हैं बाइक के ब्रेक। दूसरा बटन दबाओ, डाउन कर दो और ओके कर दो। हाँ स्किप कर दो, हाँ कर दो। निचला बटन रखो, दबा दो इसके से। देख सकते हैं बाइक के जो ब्रेक हैं ओके वे काफ़ी हार्ड हो चुके हैं और काफ़ी आवाज़ आ रही थी बाइक के ब्रेक से। ये अपडेट देखो, आदमी पे आ गया ना, एक नंबर लिखा हुआ है ना, इसको आदमी पे लेके जाओ। अभी देखो ये होगा कितना % हो गया ना। हाँ भाई तो अक्सर बाइक के जो ब्रेक में आवाज़ आती हैं तो देख सकते हैं आप बाइक में पानी जाने पर ब्रेक शू हार्ड हो जाते हैं। तो ब्रेक मारने पर बाइक के ब्रेक जो है आवाज़ करता है ब्रेक। तो इसे कर लेते हैं रेगमाल से साफ। होता है पहले इसका। तो देख सकते हैं कैसे साफ हो रहा है। हो जाने दो, जब 100% हो जाएगा चल जाएगा फिर। अभी कितने % हो गया? अभी बढ़ रहा है ना। ठीक है।
ब्रेक शू जो है वो साफ़ हो चुके हैं। हाँ सही बनेगी। देख भी लेकर एक आदमी बाइक के ब्रेक जो है साफ़ हो चुके हैं और अब मारते हैं रेड मार। क्या कह रहा भाई? जो हो रहे थे हार्ड हो रहे थे, पानी वानी जाके भर जो हो जा ना। हाँ अच्छा, एक क्वार्टर बहुत और 120 रुपये का 90 ml। अच्छा 90 ml छोटे वाला उससे तो कुछ भी नहीं होने का यार। हाँ बदला हाँ 3 का ही है, 30 नंबर है बढ़िया। ठीक है, हम वो चल रहे थे वहाँ गए हर किलो को लगाया ना कर दिया। हाँ वो अगर ज़्यादा कितना तो देख सकते हैं। ड्रम को भी आप रेगमाल से साफ़ कर सकते हैं। कपड़ा पड़ा गया इसका? क्या हो गया? ज़्यादा कट गया? आइए लगाते हैं इसे। लगा रहे हो तो मैंने लगा लिया, रब लगाया हैं? वाईफाई लगवाया। हाँ 750 रुपये में यार हमारे कितने GB बताया तुमने? कितने GB आएगा? 1000 GB आएगा तो 1000 GB तो बहुत है। निकाला एक काम करे, हमारा फोन कनेक्ट कर दिए। कौन कह रहा? तरफ से हाँ चलो भाई कर देंगे। ना कर दिया, मैंने कह दिया मैं ऐसा पासवर्ड दिया मत किसी को, और क्या? क्योंकि भाई इन्हें डाटा है कम, हाँ पासवर्ड मत दियो किसी को। पासवर्ड नहीं बताना चाहिए किसी को फिर जब डाटा कम है। उसने उसके लोंडे ने अपना भी जगह तुम्हारा बारी वाला कहाँ पे? वही तो काम है। मैंने पासवर्ड चेंज कर दिया। अच्छा जी आप तू भी करे वाले कनेक्ट हाँ आ जाए भाई, बढ़िया जी। रेंज ज़्यादा ना है पर इनकी। चैन टाइट अभी करूँगा जी मैं। 1 मिनट रुक जाओ, मैं व्हील बांध दूँ पहले इसका। हैं मैं पहले इस वाली को कर दूँ जी, देखो अभी करूँगा। ये काम 5 मिनट का भी नहीं है, अभी कर रहा। बैठ लो 2 मिनट बैठो बस तुम। तो मेरा तो कनेक्ट कर देगा तू, मैं क्या दिन में चला रहा हूँ। खत्म कर दिया मैंने सब कुछ जरा लंबा ना यार, हमने पहले कहा था चीज मतलब किसी को बांटियो मत। और जब तुझे दे दिया अपना तू चला ले, इतना हो सके। बांट दिया, अब रिचार्ज नहीं करवाया। रिचार्ज करो, रिचार्ज करी ना तुम्हारा थोड़ा सा पासवर्ड बदल देना उसका। बदल दिया, बदल के करूँगा तो डाटा ही खत्म हो गया। जब डलवाओगा मुझे बता दिया। तभी ऑन करो रखूँ वो पड़ा रहने दो। लंबा मतलब बताया वही चल नहीं रहा। हाँ चूरी चलना मैं तो, मुझे तो वीडियो डालने में मैं तो 2.5 GB का वो कर रहा। एकदम खुल का आ जाएगा मेरा चैनल ही आओगा बस वहाँ। आ गया। मैं तो शॉर्ट वीडियो पे भी गाने बढ़िया बढ़िया बना करके लगा रखे। गाना वगैरह लगा देगा ना। गाने तो लग रहे शॉर्ट वीडियो पे। शॉर्ट चला, लॉन्ग चला रहा होगा। देख सकते हैं बाइक का व्हील जो है वो सेट हो चुका है। हैं?
तेरे पे आ नहीं रहा होगा वो, मेरा वो नोटिफिकेशन आ जाए। ब्रेक पे पैर रखिए, बस चेक कर ब्रेक कैसे लग रहे, कम हो रहे या ज़्यादा। कम है। मुझे बता दिया ब्रेक कितना का टाइट करने हैं। तूने 5G नहीं लिया था अभी? 5G नहीं लिया? देखे जरा अब, इसे देखेगा तो इस वाले को देखेगा। और मेरा भी, मैं 5G लेता हूँ, इस वाले को घर रख दूँगा। तो देख सकते हैं बाइक के व्हील जो है वो सेट हो चुका है, और ब्रेक मारिए भाई। तो देख सकते हैं बाइक के जो आवाज़ आ रही थी ब्रेक मारने पर वो बंद हो चुकी है। वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करें। चैन होगी जी इसकी।